من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليه الله تعالى دي حمد و ثناء تو بعد کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد صدر ذی وقار دعا اے ہے کہ اللہ کریم حق بیان کرن دی حق سنن دی جانبین نو اللہ او دے تے عمل دی توفیق عطا فرمائے حضرات ذی وقار اللہ کریم نے ایک لاکھ تے کئی ہزار انبیاء کرام نو مبعوث فرمایا سارے نبی شانہ لے کے آئے سارے نبی رحمتان لے کے آئے پر میرے تے تواڈے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ نے سر تو لے کے پیراں تک دوواں جہاناں واسطے رحمت بنا کے بھیجیا رحمت بنا کے سارے نبی خدا دی ذات کولو نبوت دا تاج لے کے آئے پر میرے تے تواڈے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ختم نبوت دا تاج لے کے آئے حضرات دی وقار نماز پڑھن دا حکم اللہ فرمایا اور میں نماز پڑھوں حج ادا کرن دا حکم اللہ زکات دین دا حکم اللہ فرض کیتا ہے روزے رکھن دا حکم میرے رب پر اودی مرضی ہے اسی نمازاں ساری زندگی پڑھیے قبول کرے یا نہ کرے حج کریے او قبول کرے یا نہ کرے زکات دتی رد فرما سکتا ہے روزے رکھے میرا رب رد فرما سکتا ہے عرض کیتی یا اللہ نماز وچ وی عبادت تیری ہے زکات دتیاں وی عبادت تیری ہے حج کیتیاں وی عبادت تیری ہے روزے رکھیاں وی عبادت تیری ہے یا اللہ اے تو رد کیوں فرما سکنا ہے فرمایا میری مرضی ہے میں نماز پڑھن دا حکم ضرور دیتا ہے پر اللہ نے آپ نہیں پڑھی زکات دا حکم دیتا ہے پر آپ کدی نہیں دیتی حج دا حکم کیتا ہے پر آپ طواف نہیں کیتا روزیاں دا حکم دیتا ہے پر آپ ایک روزہ نہیں رکھیا عرض کیتی یا اللہ کوئی ایسا بھی عمل ہے کہ جیڑا خالق بھی کرتا ہوئے تو مخلوق بھی کرتی کوئی ایسا عمل بھی ہے
ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਕ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਖਲੂਕ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਛੱਲਿਆ ਉਹ ਇੱਕ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੋ ਅਮਲ ਨੇ। ਜਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉੱਚੀ ਜਰਾ ਸਾਰੇ ਫਰਮਾ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਕਿਤਨੇ ਅਮਲ ਨੇ? ਦੋ ਅਮਲ ਨੇ। ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਹੜਾ ਫਰਮਾ ਨਿਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਮੈਂ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਹੱਜ ਕੀਤਾ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਜ਼ਕਾਤ ਦਿੱਤੀ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਅਮਲ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਹਬੀਬ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਪੜਿਆ ਦਰੂਦ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੀਤਾ ਮਿਲਾਦ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰਾ ਉੱਚੀ ਫਿਰ ਫਰਮਾ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੀਤਾ ਮਿਲਾਦ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਮਹਬੂਬ ਤੇ ਪੜਿਆ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਆਖਰ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਖੁਦਾ ਨਿਮਾਦ ਰੋਜ਼ਾ ਹੱਜ ਜ਼ਕਾਤ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਰੱਦ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਂਦਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮਿਲਾਦ ਵੀ ਹਬੀਬ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਕੀਤਾ, ਯਾਰ ਤੇ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਪੜਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਦੂਆ ਜਹਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤੁਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਬਣਾ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲੀ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਤੋਂ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਆਏ ਸਾਰੇ ਖੁਦਾ ਕੋਲ ਰਹਿਮਤ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦੁਆ ਜਹਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਆਕਾ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਅਰਸਲਨਾਕਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਬੂਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਜਾਣਾ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤੁਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਉਹ ਤੇ ਰਹਿਮਤੁਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਉਹਦੀ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਵੱਜੋ ਤਲਬ ਜੁਮਲੇ, ਜਿਹਨੇ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ, ਜਿਹੜਾ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ ਰਹਿਮਤੁਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਦੁਆ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਮਾਲਕ, ਮੈਂ ਮੁੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾ ਦਿਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਖੁਦਾਈ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਸ਼ੈਨ ਸ਼ਾਇ। ਨਾਰਾਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਪੀ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਤਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਅਰਸਲਨਾਕ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਨ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇ ਰਹਿਮਤ ਲਕਬ ਪਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇ ਰਹਿਮਤ ਲਕਬ ਪਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇ ਰਹਿਮਤ ਲਕਬ ਪਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇਰਾ
मनवाने वाला मुरादे गरीबों की परलाने वाला अल्लाह ने इस कायनात के अंदर मेरे ते तुहाडे करीम अकाली सलात व सलाम नु रहमत बना के भेजिया। आओ जरा सुनो मेरे करीम अका कैसे रहमत बन के आए ने। हजरात मेराज दी रात सरकार जड़े वेले वापिस आए सुबह दिन चढ़िया मेरे करीम अका मक्के दे बाजार विच जा रहे ने। चलदियां चलदियां मेरे करीम अका ने देखिया अग्गे अग्गे एक औरत जा रही है सिर ते समान उठाया है कदी कदम ओदे दाए डोल देने कदी पाए डोल देने ओनू कोई पता नहीं अज मेरे पक्त सवारन पिछे कौन आ रहा सिर ते समान उठाया है अचानक औरत जमीन ते डिगी सारा समान बिखर गया सिर तो दुपट्टा उतर गया। मैं कसने लगा मेरे आका रहमत कैसे बन के आए ने। सरकार ने देखिया औरत डिग पई है मेरे आका ने अपने कंधे तो चादर उतारी जाके ओदे सिर दे उत्ते चादर दिती औरत पीछे मुड़ के वेख के आंदी है ओ गरीबां दे सिरां ते चादरां देण वालिया ओ यतीमां दे सिरां ते चादरां देण वालिया तू कौन है तुसी कौन हो। मेरे आका ने फरमाया तू मैनू पई पुछनी है मैं कौन आ तू दस तू कौन है। उन्हें आखिया सोनिया मैं एक यहूदना एक यहूदी दी मैं मुलाजमा वा मैं ओदा समान लई जानिया बुखार दी वजह तो तबीयत दी खराबी दी वजह तो मेरा सिर चकरा गया है मैं जमीन ते डिग पईया सारा समान बिखर गया है। आका ए सोनिया हुन मैनू मालक बड़ा मारेगा मैनू सजा देगा जुर्माना भी लेगा समान भी लेगा ते हाथ जोड़ के आंदी है अगर तुसी नाल आ जाओ ते मैनू यकीन है ना मारेगा ना समान लवेगा। मेरे आका ने फरमाया ओ क्यों आंदी है सोनिया मैनू यकीन है जदों तुहाडा हुसन देखेगा ओनू ना मान याद रह जाएगा ना समान याद रह जाएगा। नारे तकबीर नारे रिसाल कहन लगी सुनिया है ते मैं यहूदना पर मेरे को मालक दा नुकसान हो गया जे तुसी मेरे नाल चलो ना ते मैनू यकीन है तुहाडा हुसन वेख के ओनू नुकसान नहीं याद रह जाएगा। जनाबे वाली मेरे आका ने फरमाया चल मैं तेरे नाल चलना। मेरे आका ने नहीं फरमाया कि गल दस तू मेरी बिरादरी दी भी है कि नहीं। असि ते बिरादरी दा बंदा वेख के नवाजनिया अपनी बिरादरी दा होवे ते मदद करनिया नहीं ते नहीं करदे। मेरे आका ने ए नहीं सिखाया सरकार ने फरमाया चल चल मैं तेरे नाल चलना। औरत मेरे आका नु लेके जा रही है कदी ऐस बाजार कदी ओस बाजार कदी ओस गली। मेरे आका ने फरमाया ओ यहूदी दा मकान किथे में जेड़ा तेरा मालक है। अर्ज कीती सोनिया आ मकान आ गया है। मेरे आका ने फरमाया दस्तक दे जेड़े वाले दस्तक दिती है यहूदी पार आया। मेरे आका दा आके चेहरा वेखिया ते आंदा सोनिया तुसी ते मेरे दरवाजे ते
आके कहन लगा वे दुहारे चिरे वालिया तुसी मेरे दरवाजे ते आ गए हो, मेरे दरवाजे ते आवाज आई तेनू नहीं पता ए कौन है। वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुराते गरीबों की पर लाने वाला, मुराते गरीबों की पर लाने वाला। हजरत मेरे करीमा का सरकार उस औरत नु लेके यहूदी के दरवाजे ते गए ना। थोड़ा तवज्जो नाल जुमला सुनना, अगर अंदर मन जाए तो जवाब दे देना, सुभान अल्लाह दा, नहीं तो रहन देना। मेरे आका ने पता की फरमाया यहूदी नु, फरमाया तेरी की लगदी है? अंदर जी मेरी नुकरानी है। मेरे आका ने फरमाया खामोश, ये तेरी नुकरानी बाद चे बेटी पहले। नुकसान हो गया, मैं तेरे नाल लंबिया चौड़िया गल्लां नहीं करन आया, बस तेनु ये कहन आया इनू मारी ना। नहीं समझ आई? अजे यहूदा ने अजे उन्हें कलमा नहीं पढ़िया। मेरा जुमला कौन? इनू मारी, बोलो बोलो, इनू मारी, इनू चिड़की ना। मुफ्ती साहब किबला, मैं एक जुमला अपने दोस्तों तक पहुंचाना चाहना। वो यहूदी ने जदों वेखिया ना कि आका एदी जगह ते पैसे पे देंदे ने, ते अगे होके अपनी नुकरानी नूं आंदा है, लगदा तू एदा कलमा पढ़ लिया, ओदा जुमला सुन। उन्हें कहा मैं कलमा नहीं पढ़िया, ते यहूदी दी अखां चों आंसू आ गए। आंदा वाह सोणिया, ओ जिन्ना अजे मन्निया नहीं उन्हां दीआं जिम्मेदारियां चुकियां नहीं, ते जिहड़े मन के बैठे ने उन्हें, जिन्ना अजे मन्निया नहीं जिम्मेदारियां उठाईआं ने, ते जिहड़े मन के बैठे हो। अगर समझ ना आई हो साखिया सुनिया, जिन्ना मन्निया नहीं उन्हां नाल इतना प्यार है, ते जिहड़े मन के बैठे ने उन्हां नाल कितना प्यार होवेगा। जनाबे वाली मेरे करीम आका ने सलातो सलाम ने फरमाया, फरमाया बस मैं तेनू इतना ही कहन आया सा मारी ना, मैं तेनू इतना कहन आया सा मारी ना छिड़की ना। मेरे आका जान लगे, मेरे आका जड़े बले वापस आउन लगे, यहूदी कहन लगा सोनिया जरा ठहर जाओ। मेरे करीम आका ने फरमाया ओ यहूदिया की होया है? आंदा जी सोनिया मैं एक गल पूछना चाहना। मेरे आका ने फरमाया पुछ। आंदा जी मैं अंदरों हो के आउना, यहूदी अंदर गया जाके अपनी किताब लेके आया, किताब मेरे आका दे सामने खोल के बैठ गया। कदी आका दे हाथां नूं चुम दे, कदी पैरां नूं चुम दे, ते रो के आंदा आंदा जी मैं पुछ सकदा आका रात किथे गए सो? मेरे आका ने फरमाया ओ यहूदिया राती मैं मेराज ते गया सा। उन्हें क्या खुदा दी कसम ऐ मेरी किताब विच लिखे आयो है आखरी नबी दी ए शान है, ओ राती मेराज करेगा ते दिने नुकरानियां दे पार वंडाए। आखरी नबी दी ए शान है, राती मेराज करेगा दिने नुकरानियां दे पार वंडाएगा, दिने लोकां दे कम आएगा, रात मेराज करेगा दिने लोकां दे कम आएगा। मेरे करीम आका वापिस आउन लगे, यहूदी कहन लगा सोनिया इंज वापस नहीं जाना। मेरे आका ने फरमाया की चन? आंदा जी कलमा पढ़ा दियो, आंदा जी जरा कलमा पढ़ा दियो, जरा कलमा पढ़ा दियो। मेरे आका ने फरमाया इत्थे ठहर जा, मैं तेन
हुने कलमा पढ़ाना वा मेरे करीम आका दे गुलामो चौथी जीडी विच बैठन वाले हो इमाम उल अंबिया दे नौकरो तेरा प्यार दे नाल सुनना मेरे आका ने फरमाया फिर मैं तेनू कलमा पढ़ाना इधर मेरे आका कलमा पढ़ान लगे उधर ओ औरत ओ लड़की जड़ी मेरे आका नु लेके आई सी दौड़ी दौड़ी आई उन आके अपने मालक यहूदी नु धक्का मारिया पर सुटिया मेरे आका ने फरमाया इनू धक्का क्यों मारे आई आती है बात सुनिया की करन लगे मेरे आका ने फरमाया एक कलमा पढ़न लगे आंदी है बात सुनिया लेके ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਵਾ ਤੇ ਨੰਬਰ ਪਹਿਲਾ ਲੈ ਜਾਵੇ ਲੈ ਕੇ ਸੋਹਣਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਵਾ ਤੇ ਨੰਬਰ ਪਹਿਲਾ ਇਹ ਲੈ ਜਾਏ ਆਕਾ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜਨਾ ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਪੜਨਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਲੜੋ ਨਾ ਮੈਂ ਤੋੜਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਰੱਬ ਨਾਲ ਟੁੱਟਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ मैं तोड़न नहीं आया रब दे नाल टुटिया नू मैं बोलो बोलो मैं जनाबे वाली जोड़न वास्ते आया मेरे आका ने फरमाया पढ़ो कलमा मेरे करीम आका ने फरमाया फरमाया पढ़ो कलमा जेड़े वेले कलमा पढ़िया दो में ही वजह दे चा गए दो में ही वजह दे चा गए मेरे करीम आका ने फरमाया ਕਾਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪੈ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਾਦਾ ਚਾਹ ਪੈ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਅਸੀਂ ਬਖਤਾਂ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਪੈ ਕਰਨੇ ਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਉਮਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਉਸਮਾਨ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਅਲੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਬਿਲਾਲ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਬਖਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੋਨੇ ਨੇ ਆਪ ਆ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜਾਇਆ मेरे करीम आका अली सलातो सलाम ने मार के कलमा नहीं पढ़ाया सिर नहीं जुबान हिला के तेरा जवाब देना मेरे आका ने झिड़क के कलमा नहीं पढ़ाया सरकार ने अपने किरदार और अपनी तालीम के नाल कलमा पढ़ाया मेरे करीम आका ने कुछ नहीं किया मेरे आका रहमत बन के आए ने अपने वास्ते भी ते गैरां वास्ते भी मेरे आका रहमत बन के आए ने अपने वास्ते भी थे गैरा वास्ते भी मेरे करीम आका अली सलातो सलाम दा बचपन 4 साल उम्र सी मेरे आका दी कितनी कितनी जरा उची जरा फरमाया दी कितनी उम्र सी 4 साल हजरत हलीमा दे नाल मेरे आका वापिस घर तशरीफ ले आ रहे ने रस्ते ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਕੂਆਂ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਖੂਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨਾ ਖੂਹ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਉਸ ਖੂਹ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਇੱਕ ਔਰਤ ਪਈ ਬੈ ਕੇ ਰੋਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ ਆਕਾ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿਤਨੀ ਸੀ ਜ਼ਰਾ ਉੱਚੀ ਫਰਮਾ ਦਿਓ ਕਿਤਨੀ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਹਲੀਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕੋਲੋਂ ਰਿਹਾ ਨਾ ਗਿਆ हजरत हलीमा ने औरत नु देखिया ना तो फरमाया क्यों पई रोनी है उन्ने क्या हलीमा मैं ता पई रोनी है मैं बड़ी दूरों सफर करके आई सा मैं खूह दे किनारे ते अपने बच्चे नु बिठाया है बिठा के ते मैं डोल खिचन लगी हां ते मेरा बच्चा विच डिग पिया है मैं सारे जमाने नु आवाजां मारियां ने मेरी किसे नहीं सुनी मेरी किसे नहीं सुनी मेरिया अखां दे सामने मेरा बच्चा तड़प तड़प के मर गया है ते मैं पई रोनिया चलो बच्चे दी जान ते निकल गई है ओदा वजूद ही मेनू लभ जाए मैं ओदे नाल ही प्यार कर लवां
मेरी किसे नहीं सुनी, ओदे कन्ना च आवाज आई परेशान ना हो, जिन्ना दी कोई नहीं सी ना सुनन वाला, उन्हां दी सुनन वाला आमीना दा लाल आ गया। जनाबे वाली आवाज आई आमीना दी गोद नू सजान सोना हौली नहीं ए माड़िया ता चैन ते करार सोना। आइए जरा सुनिए जनाबे वाली, मेरे करीम आका अलैहि सलातो वसलाम ने फरमाया हजरत हलीमा नु मेरे आका ने आकिया हलीमा बीबी क्यों रोंदी है? आखिया सोनिया आती है मेरा बच्चा डूब के मर गया है। मेरे आका ने फरमाया इनू पूछो मैं मुहम्मद दे होंदिया भी मर गया है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे होंदिया भी मर गया है। औरत रोई जा रही है, जिन्नू मेरी बोली दी समझ आ जाए मुहब्बत नाल जवाब देना। औरत रो के आंदी है सोनिया बटुहा दे चेहरे वालिया आका मेरे बच्चे दी जान तर गई है, अगर हो सके ओदा मेनू खाली वजूद ही ला दियो। इधर मेरे वल देखना बंदा जवाब नहीं देगा, नबी पाक दा गुलाम डट के जवाब देगा। मेरे करीम आका ने औरत के करीब होके पूछया फरमा की जानी है? आंदी है जी बच्चे दा वजूद जेड़ा है खून विचो कट दियो, बच्चे दा वजूद जेड़ा है पानी विचो कट दियो। मैं मां वा, मैं ओदे नाल ही प्यार कर लवांगी। हुण अपने आका दा जवाब सुनो, मेरे आका ने बीबी मैनू ए दस खाली वजूद चाहिदा है या जान समेत चाहिदा है? उच्ची जरा फरमा दो डट के जरा। जनाबे वाली मेरे करीम आका ने सलातो सलाम ने फरमाया बीबी की चाहिदा है? अरज कीती आका खूह दे विचो मेरा बच्चा मिल जाए। मेरे आका ने फरमाया ए दस खाली वजूद चाहिदा है या जान समेत चाहिदा है? खाली वजूद चाहिदा है या जान समेत चाहिदा है? औरत दिया चीखा निकल गईया आंदी ए सोनिया एक मां ते एहसान होएगा जे ओदा बच्चा मिल जाए। इधर तरह मेरे वल
वेखना सरकार ने हजरत हलीमा नु भी पिछे कीता औरत नु भी पिछे कीता जरा मेरे वल वेखना मेरे आका ने इंज करके खूह दे पानी वल वेखिया फरमाया ओ पानी मैनू जान ने मैं कौन ओ पानी मैनू जान ने मैं कौन पानी ने जरूर आखिया होवेगा आका मैं छपड़ी दा गंदा पानी नहीं ओ जेड़ा आपनू ना जानदा होवे मैं खूह दा पाक पानी आ मैं भी पाक आ तुसी भी पाक हो पाक पाका नू जान देंगे आका पाक ते पाका नू जान दे पाक ते पाका नू जान दे ओ बड़ा अव्वल दर्जे दा बेईमान जड़ा हुजूर दे वालदैन नू ना जाने मेरे आका ने फरमाया इधर तवज्जो नाल हुजूर ने फरमाया ओ पानी मैं अपनी हर गल दा जिम्मेदार हां मैं अपनी जिम्मेदारी नाल बात कर रहा मेरे आका ने फरमाया पानी मैनू जानना मैं कौन आ पानी ने क्या जी हुजूर ने फरमाया चल इधर मेरे वल देखना हुजूर फरमाया चल चल बच्चे दी लाश लेके उठते आ नहीं समझ आई बच्चे दी लाश लेके इधर देखना ये पानी इंज चलिया ते बच्चे दी लाश लेके ऊपर आया ते पानी ने तुहानू मैनू पैगाम दिता उन्हें क्या जेड़ा नबी पाक दी गल मन के जिंदगी गुजारेगा ना वो पस्ती च भी होवेगा ते अल्लाह बुलंदी अता फरमा दे पस्ती च भी होवेगा हुण जनाबे वाली जेड़े वेले बच्चे दी लाश सामने आई है हजरात जेड़े वेले जनाबे वाली बच्चे दी लाश लेके पानी उत्ते आया मेरे करीम आका ने फरमाया बच्चिया मेरे ऐ मेरा जुमला जाया ना करना जिवें अग्गे सुनिया जे उंजे ही सुनिया जे सरकार ने फरमाया बच्चिया उठ जा मामा नू नहीं रवाई दा हाथ से गैबी जो आवाज आई अल्लाह ने फरमाया मलकुल मौत जी मौला फरमाया जी में जान कटिया ओ मैं वापस भी करके आ हजरात तो जनाबे वाली मैं बात तरज कर रहा मेरे करीम आका ने सलातो सलाम ने फरमाया फरमाया बच्चिया मामा नू रुवाई दा नहीं उठ जा मेरे आका दी कितनी उम्र है जिन्हां नू याद है बोलिया जे कितनी उम्र है चार साल दी उम्र दे अंदर मेरे आका दा मौजदा है सरकार ने फरमाया बच्चिया उठ जा मामा नू नहीं रुवाई दा हाथ पे गया पीछे आवाज आई ओ मलकुल मौत जीवे जान कटिया ओ मैं वापस भी कर गया अरज कीती या अल्लाह तबती लाली कलिमा फरमा दियो ओनू बदल दे नहीं मेरे अल्लाह जिदी जान कटा लवे फिर वापस नहीं ओ करदा ए तेरा उसूल नहीं आबाद आई मलकुल मौत चुप कर जा जीवे जान कटिया ओ मैं वापस भी कर गया या अल्लाह ए तेरा उसूल नहीं फरमाया चुप कर जा आज मैं उसूल वल जनाबे वाली अर्ज की अल्लाह ये तेरा उसूल है बोल तेरा उसूल है जिदी जान कढ़ा ले फिर वापस कर दा पर मैं चुप कर जा आज उसूल वेखा या रुखे रसूल वेखा अच्छा जी इथे गल नहीं मुकी बच्चा बाहर आया पानी ते इधर मेरे वल वेखना मेरे आका ने इंज करके हाथ लाया बच्चे दे अंदर जान आई
ते रावी ने लिखिया की है। उन बच्चे दे अंदर जड़े वेले जान आई ना ते रावी ने पता की लिखिया के बच्चे ने अख खोली ते की कीता जुबान खोली ते की कीता। नहीं यार शेर नहीं, एक बारी जितना कुल जुबान है उतने दौक नाल फरमा दे सुभान अल्लाह। जेड़े वेले जनाबी वाली इतनी बात हो गई मेरे करीमा का ने फरमाया बच्चे आए उठ जा। जेड़े वेले बच्चे ने जुबान खोली है तियांदा अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। अगली गल सुना दिया ते बच्चे ने जरूर आखिया होवेगा मिल गए अल्लाह अल्लाह मिल गए मुस्तफा। थोड़ा जिया बस जोर ला दो जुबान खोली ते नाते मुस्तफा पड़ी अख खोली ते चेहरा मुस्तफा वेखिया। कितनी उम्र सी मेरे आका दी हजरत हलीमा दे हजरत हलीमा दे घर दे अंदर मेरे करीम आका अली सलातु सलाम तशरीफ फरमाने। ये गल पता किने लिखी मुफ्ती साहब जानदे ने तुहाडे जैसे पढ़े लिखे अहबाब भी जानदे ने। मैनूं खुशी है कि मैं पढ़े लिखे लोकां च गल करन दिया। मौलाना इब्राहिम दहलवी ने ओदियां तीन किताबां ने अहसनुल मवाइज अकरमुल मवाइज और अफजलुल मवाइज। उन्हें जेड़ा मिलाद लिखिया ना मेरे आका दा उन्हें गैरां दी बोलती बंद कर दी थी। और मुफ्ती साहब किबला जानते ने कि मौलाना इब्राहिम दहलवी दी ओ जात है कि जिन्हों सारे गैर तस्लीम कर दे। उन्होंने अपनी किताब के अंदर लिखिया कि मेरे करीम आका हजरत हलीमा के घर के अंदर सन। एक दिन हजरत हलीमा का पुत्र दौड़िया दौड़िया आया ते आके कहन लगा अम्मी जान बकरी ना एक शेर चुक के लै गया। ते हजरत हलीमा दौड़िया ते हलीमा तो पहले मेरे आका दौड़ के ना ते इंज जाके हलीमा के मकान के दरवाजे के अगे दोवें बाजू फैला के। यार तुहानू समझ नहीं आई तो तुहानू मैं इंज समझा देना तुहाडे मेरे बच्चे दी छोटी जी उम्र होवे ते इंज दी हरकत करे ते सारियां नू प्यारा लगदा है। ओए दस ओए मेरे आका दा बचपन होवे ते वेड़ा हलीमा दा वेड़ा हलीमा दा होवे ते आला हजरत अशा इमाम मोहम्मद रिजा खान फाजले बरेली आपने जनाबे वाली मेरे आका दे बचपन दा नक्शा खिंचया है। आप जनाबे वाली फरमांदे ने अल्लाह अल्लाह हवो बचपन सूरत पे एन करके मेरे आका दरवाजे दे अगे आके खलो अम्मी जान हजरत हलीमा नु कहन लगे मेरे आका किधर किधर सोनिया ओ मेरा पुत्र आया उन्हें दसिया के बकरी एक शेर लै गया मेरे आका दा बचपन। तो हुजूर ने फरमाया जी ओ केड़ी बकरी
हजरत अलीमा ने क्या सुनिया है वो बकरी सी जेड़ी मैं तुहानू खेडन वास्ते दित्ती ओए उस जानवर तो कुर्बान जा जेड़ा जिदे नाल कमली वाला खेडदा रहे मेरे आका ने फरमाया अम्मा जान जदो बकरी मेरी सी ते तुसी की लैन चले हो तुसी घर बवो ना सोनिया जंगल फरमाया अम्मा जान तुसी घर बवो आज जंगल जाने शेर जाने बकरी जाने ते मुहम्मद जाने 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 सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जनाबे वाली जड़े बले मेरे करीम आका ने सलातो व सलाम मेरे करीम आका ने सलातो व सलाम सरकार जड़े बले जंगल में तशरीफ ला गए मेरे आका ने जाके आवाज मारी फरमाया जंगल दियो शेरों शेर इकट्ठे हो गए मेरे आका ने एक नु बुलाया पर मैं उरा है ना करा जी सोनिया हुन एक बंदा कहन लगा ए सुन्नी मौलवी कोलों गल्लां बना लेंदे ने हुन शेर नबी दी गल सुनदा मैं क्या बंदे दे दिल दिमाग च बेईमानी ना ना होवे ते सारा कुछ समझ आ जांदा कहंदा जी ओ किस तरह मैं क्या चलया अबू जाल दी मुट्ठी दे विच जे पत्थर बोल सकदे ने ते मदीने वाले दी सूरत दरिंदा वेख के क्यों नहीं बोल सकदा हाँ जब पत्थर बोल सकते ने मेरे आका ने एक शेर नु बुलाया पर मैं इधर आ मेरी बकरी तेरे कोल है ने कहा नहीं आका मेरे कोल नहीं शेर जब पीछे गया है ना तो ने कांड नहीं की थी पुठे पैरी पीछे गया है वो दरिंदा हो के जानदा सी कि ये कौन है दूसरे ने बुलाया मैं मेरी बकरी तेरे कोल है जी आका मेरे कोल भी नहीं वो भी पुठे पैरी पीछे गया ते जेड़े वेले तीसरे ने बुलाया जिदे कोल बकरी मैं उदों ना तुहानू ते नहीं कहा तुसी जरा सारे फरमा दियो सुभान हाँ जी जिदे कोल बकरी सी मेरे आका ने फरमाया मेरी बकरी तेरे कोल है वो अगो डरदा डरदा पता की आंदा है जी आका ओ ना जी जी मैं ही लेके आया जी डरे बंदे दा ही अंदाज है ना जी आका मैं ही लेके आया हुन सुनया जे मेरे आका फरमाया क्यों लेके आया अर्ज की आका सानू पता लगा सी जंगल दे सारे जानवरां नू कि आप हलीमा दी कुल्ली नू अर्श बना के बैठे हो ते असी सोचिया जे असी पिंड गए ना ते लोगां ने डंडे सोटिया नाल सानू बड़ा मारना है असी सारियां जानवरां रात इत्थे मीटिंग कीती कि आका दा दीदार किवें कीता जाए और हुजूर दे दीदार वल गई नजर हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह तआला अलैह दी ते जनाबे वाली आप फरमांदे ने शेर कहन लगा आका सी रात मीटिंग की थी कि आका दा दीदार किवें कीता गया
आका दा दीदार किवें कीता जाए। तो मेरे आका ने फरमाया फिर अर्ज कीती आका मीटिंग विच तय ए पाया कि जिस बकरी दे नाल आका खेडदे ने ना उहनू चुक लिया। मैं कोलों गल नहीं मौलवी इब्राहिम गिलवी ने लिखी है, मेरे आका दी बचपन दी गल है। जनाबे वाली उन्हें आखिया शेर कह लगा आका फिर असा मीटिंग कीती है जेड़ी बकरी दे नाल आप खेड दे हो ओ बकरी ले आउने आ। मेरे आका ने फरमाया कादे वास्ते अर्ज कीती आका सानू पता सी असी बकरी लेके आवांगे आप बकरी दे पिछे जंगल में जाओगे असी नाले ईद करांगे नाले रज रज ईद करांगे नाले ईद करांगे नाले रज रज ईद करांगे। मेरे आका ते जानवरां पिछे गए ते अपने गुनागार उम्मत पिछे मेरे आका क्यों नहीं जाणगे। अल्लाह ने मेरे आका नूं रहमत बना के भेजिया। मिलाद मनाना सिर्फ मकसद नहीं, आका तशरीफ क्यों ले आए ने इहनूं समझना भी मकसद है। ये नहीं कि गुलामी है रसूल में मौत कबूल है बस नारा मारिया ते टुर गए। मेरे आका ने आंदे ही सजदा कीता, मेरे आका ने आंदे ही सजदा कीता ते सजदा करके उम्मत नु दसिया कि मैं सिर उठाण वास्ते नहीं रब दी बारगाह सिर झुकाण वास्ते। ए नहीं कि आका दा मिलाद भी करिए ते दुध विच मिलावट भी करिए। आका दा मिलाद भी करिए ते मर्चां च बुरा भी पाइए। आका दा मिलाद भी करिए ते लोकां दी जगह ते कब्जा भी करिए। आका दा मिलाद भी करिए ते झूठ भी बोलिए। मिलाद भी करिए ते गीबत भी करिए। इनू मिलादी नहीं कहंदे। ए नहीं कि दुकान दे उत्ते झंडा लगा होवे, दुकान ते बैनर लगाए जश्न ईद मिलाद उन नबी ते थल्ले जनाबे वाली कट तोलिया जा रहा है। थल्ले कट तोलिया जा रहा है। जेब दे विच मोबाइल है, ओदे विच कंदरियां दे गाने भी ने ते हजूर दी नात। मिलाद शरीफ आ गया, घरां ते लाइटां लगनियां शुरू हो गईयां ने। ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਦ ਦੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਨਾਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਉਸੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ 10 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਉਸੇ ਹੀ ਘਰੋਂ ਕੰਜਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਰਹਿਮਾਨ ਵੱਲ ਵੀ ਟੁਰੇ ਆ, ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ ਰੱਖੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਦ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੰਜਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਨੇ ਕਿਆ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ? ਇਹਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਉਹ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੰਦਰ ਰਸ਼ ਬੜਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਬੈਠ ਜਾਓ ਬੈਠ ਜਾਓ। ਇੱਕ ਸਿਹਾਬੀ ਬਾਹਰੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਪੈ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਬਾਹਰ ਗਈ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਚਲੀ ਗਈ। ਸਿਹਾਬਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਪੀਰ ਭਾਈਆ ਅੰਦਰ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਆਇਆ? ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਆਕਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੁਬਾਰਕ ਸੁਣੀ ਸੀ, ਆਕਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਬੈਠ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲਿਆ, ਆਕਾ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਖਲੋਤੇ ਸਨ ਤੇਰੀ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਕਦਾ ਹੋ ਗਈ ਏ? ਸਿਹਾਬੀ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਵੋ, ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਕਦਾ ਹੈ ਵੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਕਦਾ ਤੇ ਅਦਬ ਦੀ ਕਦਾ ਆਕਾ ਦੇ ਅਦਬ ਦੀ ਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇ। ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਸਨ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਇੱਕ ਸਿਆਬੀ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਵਾਲ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਹੀ ਵਾਲ ਦਾੜੀ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਵਾਲ ਆਇਆ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਉਹਨੂੰ ਇਤਰ ਲਾਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਤੇਲ ਲਾਣਾ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇੱਕ ਹੀ ਵਾਲ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਮਾਰੀ ਆਉਣਾ ਆਕੇ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਤੇਲ ਲਾਈ ਆਉਣਾ? ਸਿਆਬੀ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸੁਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਚਸ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਏਗੀ ਉਹ ਬੋਲਣਗੇ
ਸਿਆਬੀ ਆਖਿਆ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹੁ ਮੈਂ ਵਾਲ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਸੰਵਾਰਦਾ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਅਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਪਿਆ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਆ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝੇ ਜਾਂ ਨਾ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਨਾ ਪਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਾਣਦੇ ਜਾਣ नहीं समझ आई जेड़े आके बैठे हो ना मेरे आका जान देना जिन्हां दा यकीन है बोल दे जरा डट के फरमा दे सुभान अल्लाह मैं नहीं कह रहा दौलतुल मक्किया दे अंदर आला हजरत ने भी इस हदीस पाक नु नकल कीता है मुस्लिम शरीफ दी हदीस है दज्जाल ने आना ना बोलो तो सही यार दज्जाल ने आना तो जनाबे वाली मेरे करीम आका ने सलातो व सलाम ने फरमाया फरमाया जदो दज्जाल आएगा ओदे नाल पूरे ज़ौक नु सुनोगे मैं उदों दा जुमला नहीं किया हुण कहन लगा सिर्फ ओनू जिनू समझ आ जाए सरकार दी नलाइने पाक दा वास्ता है हदीस पूरी होवे ते डट के जवाब दे आ जा लेकिन सुन गौर दे नाल लेना मेरे करीम आका ने सलातो व सलाम ने फरमाया दज्जाल दे नाल जेड़े मेरे गुलाम जंग करनगे ओना नु मैं मुहम्मद जानना भी आ दया करन लगे होना फरमाया ओना नु मैं जानना जेड़ा मेरा गुलाम दज्जाल दे खिलाफ लड़ेगा मैं उस गुलाम नु भी जानना ओदे पाप नु भी जानना ओदी सुनोगे गूंगा बंदा नहीं बोलेगा बाकी जवाब देंगे मेरे आका ने फरमाया जिन्ना घोड़िया ते बैके मेरे गुलाम दज्जाल दे नाल लड़नगे मैं ओना घोड़िया नु भी जानना ओना दे रंगा नु भी जानना ओना दिया नस्ला नु भी जानना मैं कल मुकान लगा तेरा मुहब्बत मेरा कमली वाला जे घोड़ियां दे रंगा नु जानदा है ते जेड़े गोरे काले बग्गे चिट्टे बह के आका दा मिलाद पे करदे ने मेरे आका उन्हां नु क्यों नहीं जानदे मेरे आका उन्हां नु भी जानदे ने तो आओ दोस्तान अजीज के जिस गली जिस बाजार विचो गुजरीए ए नहीं के खड़ा करके दसना पवे के उरा मैं मिलाती हूँ उरा मैं आशिक़े रसूला जिंदगी इंज गुजारी है के जिस गली जिस बाजार विचो गुजरीए गैर भी उंगली उठा के आखे ओ मदीने वाले दा गुलाम पे आ जाता है ओ आका दा ਉਹਦੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜਸੂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਆਕਾ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਵੇਖ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਬੈਠਾ ਨਾ ਅੱਗ ਦਾ ਪੁਜਾਰੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸਿਆਬਾ ਨੂੰ ਬਈ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਸਿਆਬਾ ਰੋਟੀ ਵੇਖ ਕੇ ਖਾਇਆ ਕਰੋ आका दे आखरी फरमान नु जरा गौर नाल सुनना मेरे आका ने की फरमाया रोटी नहीं यार समझ नहीं आई उच्ची बोलना सरकार से आपा नु फरमा रहे सन खाना जरा उच्ची खाना ते पानी देख के पिया करो ओ अग दी पूजा करने वाला मजलिस खत्म हो गई उठया ते घर टर गया पिछली रात दा टाइम सी ओनु प्यास लग गई ओ अग दी पूजा करने वाले नु जड़ा जसूस बन के आका दी महफिल च बैठा सी ओ जाके ना ते अद्धी रात दा टाइम ते प्यास लगी ते बीवी नु आंदा पानी दे ओ पानी लेके आई ना ते ओनु आंदा जरा दीवा बाल ओने किया अगे ते कदी नहीं हूं आखिया ओने किया आज मैं ओदे मुंह सुन के आ जिदे मुंह कदे झूठ नहीं निकलया मैं ओदे मुंह सुन के आया जिदे मुंह कदे झूठ नहीं निकलया
ਉਹਦੀ ਬੀਵੀ ਨੇ ਦੀਵਾ ਬਾਲਿਆ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਪਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਵਿੱਚ ਧੂਆਂ ਸੀ ਵਿੱਚ ਬਿੱਛੂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨਿਕਲ ਗਈ ਉਹਨੇ ਪਿਆਲਾ ਉਠਾਇਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਸਿਰ ਤੇ ਕਪੜਾ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਫ਼ਰ ਚ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਜਾਵਾਂ ਇੰਜ ਬੋਲਿਆ ਜੇ ਬੀਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿੱਧਰ ਚੱਲਣਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਚੱਲਿਆ ਕਿੱਧਰ ਚੱਲਿਆ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲੀ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਆਕਾ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਚੱਲਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਏ ਆਂਦਾ ਵਜ੍ਹਾ ਏ ਮੈਂ ਉਹ ਜਿੱਦੀ ਇੱਕ ਮੰਨਿਆ ਜਿੱਦੀ ਇੱਕ ਮੰਨਿਆ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚ ਗਈ ਏ ਜੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂ ਐਵੀਂ ਜਹਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗਾ ਐਵੀਂ ਜਹਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗਾ ਜੇ ਮੈਂ ਆਕਾ ਦੀ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂ ਐਵੀਂ ਜਹਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਵੀ ਜਹਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗਾ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਪੜ ਲਵੀਏ ਫਿਰ ਆਂਦਾ ਏ ਮਿਲ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਨੀ ਆਕਾ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਉਤਨੇ ਦੌਕ ਦੇ ਨਾਲ ਆਖੋ